चलो अब देखते हैं। हट जा रहा है क्या? हट रहे आगे हट जाओ। अरे सट आगे आराम तो ले लो भाई उम्मीद है कितना आगे धड़ जाओ। रुक जाए मिनट रुक जाओ। दवाई है कहाँ है? दवाई है और वैसे जो भर रखी हुई है कोई दिक्कत नहीं है। खुलता ना कुछ? अरे नहीं यार मेरा कुछ ना होगा कपिल भाई इसे तो मैं चाल लगा ये अब तक नहीं क्या। हां दूर दे लो भाई पीछे ले ऊपर हो जाओ भाई यार। अभी इसके बांध देना दे वहां थोड़ा हाथ लगा के रख। कौन दे रही हो ना कैसे पता? ये पानी नहीं दवा भर रखी है भैया हमने दवा अब तक हाथ रखता है तो बोलियो निकाल जल्दी से। अरे हट जी छोटू हट जा के पूरी सुविधा दिला रहे हैं हर चीज अपना आप ऐसे हो जाओ तने में चोट लग जाती है बच्चे तो फोन करके बंद कर देंगे तो चले ले अब लिफ्ट बंद होएगी ना एकदम पूरी गाड़ी को आके तो एम्बुलेंस लिख रहा हूँ और रुक लिफ्ट बंद हो जाए तो घूम पाएगी अपने आप लिफ्ट बंद हो जाए ये अब जब इतनी परेशानी तुम जब मान रहे हो रोज को काम होगा वही करते हो अब खर्चा को उसे अरे पहले नहीं है दिखा मैं बोला हाँ इसको लेंगे ना अभी रुक तो जा पहले देखने तो दे इनको सबको लेने दे वैसे ही है मज़ेदारी बता दूंगा फिर वो बंद हो जाएगी अब ऐसा हो जाएगी अभी खर्च लेके ना पलट जाएगी नहीं रहा हेलो बढ़िया भाई जी भाई गाँव में ही हूँ
भाई कौन पहचान में नहीं आए। अच्छा राकेश भाई काम पकड़ रखो समाज सेवा। हाँ भाई ऐसी रात कैसे भाई। हाँ राकेश भाई डॉक्टर के दौरे रहेगा तो डॉक्टर बढ़िया तो चल रही है ना ये वैसे। जाओ जाओ अरे मेरे यार भाई यार बेल हटा दो जी। बेल है रुकिए 1 मिनट माना।